सत श्री अकाल जी, न्यूज़ एशिया पंजाबी देख रहे हो तुसी ते मैं हाँ कुलवंत सिंह। एक बार फिर मैं और डॉक्टर सिमरनजीत सिंह सिद्धू ते डॉक्टर सुरेंद्र पाल शर्मा एक अजिही विचार चर्चा लैके तुहाडे सामने आया जिहड़ी विचार चर्चा दे नाल बहुता कोई खर्च नहीं करना पैना ते जेकर वो चीज़ तुसी अपने घर अक्सर लैके आउंदे रहिंदे हो ते उहदे नाल ही जेकर आपां अपने किसी रोग नूं ठीक कर लैंदे आ ते फिर पुन दा पुन ते फलियां दियां फलियां पुन ते नाले फलियां आपां जिहड़ी ये गल कह सकदे आ। असीं गल कर रहे हां रसबेरी दी। रसबेरी दे पत्ते भी होंदे ने, रसबेरी दी जिहड़ी फल भी हुंदा, रसबेरी दे होर बहुत सारे मतलब पंचांग जिहड़ा इहदे कम आउंदा, लेकिन अज असीं गल करांगे रसबेरी दे फल दी। ते रसबेरी दे नाल आपां किस तरीके दे नाल 14-15 रोगां दे इलाज कर सकदे आं, आपां इन्हां दोनों एक्सपर्ट्स तों जानदे आं। पहलां स्वागत कर लीए। सत श्री अकाल जी डॉक्टर शर्मा, तुहाडा स्वागत है। स्वागत है जी न्यूज़ एशिया दे इत्थे पहुंचण दा ते सारे दर्शकों का जी। डॉक्टर सिद्धू तुहाडा भी स्वागत है। हाँ जी स्वागत है जी, तुहाडा भी इत्थे पहुंचण दे सारे दर्शकों का स्वागत है जी न्यूज़ एशिया जी। ते डॉक्टर साहब रसबेरी थोड़ा जिहा पहलां इहदे डिटेल दे दिओ। रसबेरी एक तरह का फ्रूट ही हुंदा जी, मतलब कि लाल बैंगनी कलर का भी हुंदा, रैड कलर का, काले रंग का भी हुंदा। तो ये जिहड़ा फ्रूट भी जे खावांगे उहदे भी काफ़ी सारे फायदे आ, चलो अगे चल के दसांगे दर्शकों नूं। तो जिहड़े पत्ते आ वह भी काढ़े के रूप में काफ़ी ज़्यादा जिहड़ा शरीर नूं फायदा करते आ। जिहड़े पत्ते उहनां नूं आपां काढ़ा कहिंदे, रसबेरी काढ़ा जिद्दां आम ही बाज़ार विच जां पेशेंट नूं कुछ कुछ डॉक्टर दे दिंदे आ, तो उहदे नाल भी काफ़ी सारिया बीमारियां जिहड़ियां ठीक हुंदियां। दोनों फ्रूट भी ते पत्ते भी बहुत कम दे हुंदे ने, विटामिन सी नाल भरपूर हुंदा जी। जी जी। तो डॉक्टर सिद्धू जे आपां बीमारियां दी गल करिए ते बीमारियां दी मां जे है जेकर आपां किसे नूं कह दईए ते उह शुगर हुंदी है, उह मधुमेह हुंदी है, उह डायबिटीज़ हुंदी है। तो डायबिटीज़ दे विच रसबेरी जिहड़ी उह किस तरह कम आउंदी है, क्योंकि मैनू जिथे तक मैं पढ़िया रसबेरी जिहड़ी है इह शुगर नूं ਘਟਾਉਣ ਅਤੇ ਕਾਬੂ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫ਼ੀ ਲਾਹੇਵੰਦ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਰਸਬੇਰੀ ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੂਗਰ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦੇਮੰਦ ਆ। ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਚਾਹ ਦਾ ਵੀ ਬਦਲੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਕਈ ਲੋਕ ਸ਼ੂਗਰ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦੇ, ਅਤੇ ਚਾਹ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੌਕੀਨ ਲਾ ਲਓ ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਤਾਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਚਾਹ ਦਾ ਬਦਲ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦਿਆਂ ਸਾਰੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਲੀਵਰ ਲਈ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨਦਾਇਕ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗਰਮ ਚੀਜ਼ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਆਪਣੇ ਲੀਵਰ 'ਚ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਚਾਹ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਰਸਬੈਰੀ ਦੇ ਕਾੜੇ ਜਿਵੇਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਈਏ, ਚਾਹ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਲੈ ਲਈਏ ਸ਼ੁਰੂ, ਖਾਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਪੱਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਾੜੇ ਪਏ ਵੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ, ਅਤੇ ਸ਼ੂਗਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਆਪਣੀ। ਯਾਨੀ ਹਾਈ ਸ਼ੂਗਰ ਜਿਹਨੂੰ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਦੀ ਸ਼ੂਗਰ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਆ ਜਾਏਗੀ ਜੀ। ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਰਮਾ, ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਰੋਗ ਆ ਉਹ ਹੈਗਾ ਮੋਟਾਪਾ। ਇਹ ਵੈਸੇ ਸ਼ੂਗਰ ਦਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਰੋਗ ਆ, ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਰਸਬੇਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਰਸਬੇਰੀ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਪੱਤਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਫਰੂਟਸ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਟਾਮਿਨ ਸੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ, ਚਲੋ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਵਿਟਾਮਿਨ ਸੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਫ਼ੀ ਸਾਰੇ ਰੋਗਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਕਾੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਵੀ ਜਦ ਲਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਐਂਟੀ ਓਬੀਸਿਟੀ ਗੁਣ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਰੋਜ਼ ਕਾੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਨ 'ਚ 2-3 ਵਾਰੀ ਚਾਹ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਫ਼ੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਕਰਦਾ ਵਾ ਮੋਟਾਪੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਦੂਸਰਾ ਵੀ ਫੈਟੀ ਲੀਵਰ ਨੂੰ ਵੀ ਠੀਕ ਕਰਦਾ, ਜਦ ਲੀਵਰ ਫੈਟੀ ਹੋਊਗਾ ਮੋਟਾਪਾ ਫਿਰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਜਦ ਇਹ ਲੀਵਰ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੋਟਾਪਾ ਵੀ ਘਟੇਗਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਲੀਵਰ ਠੀਕ ਕਰੇਗਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਮੋਟਾਪਾ ਵੀ ਆਏਗਾ। ਅਤੇ ਮੋਟਾਪਾ ਅਤੇ ਸ਼ੂਗਰ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਹਿਮਤ ਹੋ ਕਿ ਰਸਬੇਰੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੁਛ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਰਸਬੇਰੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਵਿਟਾਮਿਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਭਰਪੂਰ ਮਾਤਰਾ 'ਚ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੈਂਸਰ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਜਿਵੇਂ ਬਲੈਕ ਜਿਹੜੀ ਰਸਬੇਰੀ ਆ ਉਹ 'ਚ ਵਿਟਾਮਿਨ ਏ, ਵਿਟਾਮਿਨ ਸੀ, ਵਿਟਾਮਿਨ ਈ, ਫੋਲਿਕ ਐਸਿਡ ਆ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਕੈਲਸ਼ੀਅਮ ਇਹਨਾਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੱਤ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਲੈਜਿਕ ਐਸਿਡ ਜਿਹੜਾ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫ਼ੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੋਕਥਾਮ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਤੱਤ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦੇ ਆ।
कैंसर लिए बहुत ज़्यादा लाहेवंद आ जे आप दवाई के नाल ये उपचार लीए दवाई तो क्यों अपन जरूरी है दवाई के नाल जो आप उपचार लीए इन आपके रूटीन शामिल करिए चाहे वह काढ़े के रूप हो चाहे फ्रूट के रूप हो किसी भी तरीके आप शामिल करिए तो ये बहुत ज़्यादा जल्दी जरा अपन कैंसर वर्गे रोगों तो जरा छुटकारा आप पा सकते हैं जी। डॉक्टर शर्मा जेकर किसी का शुगर वधदी है तो शुगर के वधन के नाल मोटापा आता है मोटापा तो शुगर जिहड़े ने दोनों चीज़ा जिहड़ियां ने मिलकर अखां दे उत्ते बहुत असर पाउंदियां ने क्योंकि शुगर के नाल जेकर अटैक हुंदा तो दो तीन अंगां ते बहुत ज़्यादा हुंदा अखां दे उत्ते हुंदा गुरदियां दे उत्ते हुंदा ते पैरां दे उत्ते हुंदा ते अखां जिहड़ियां जदों खराब हुंदियां ने ते उह अगे चल के फिर उहदे नाल कहिंदा अखां गईआं जहान गया दंद गया ते स्वाद गया कि अखां दे संबंध विच रसबेरी दा कोई रोल है कि इहनूं ठीक करन दे विच। हाँ जी अखा च भी इनका रोल है इन अखा के वास्ते जो गहरे रंग के जो फुल की जी होंगी है लीफ होंगी रसबेरी दो तीन तरह का होंगे जी जे गहरे रंग के जिन्होंने कहते हैं बैंगनी कलर के फुल हो पत्ते हो काढ़ा बना के हाँ ग्लूबेरी काढ़ा बना के पीता जाए पौनी फिनाइलजों के गुण होंगे ने अखा की रोशनी भी वधा देते हैं अखा जे कोई खार चीचिंग वगैरह तो वह भी ठीक कर लेंगे जी काढ़ा बना के पीता जाए तो। पाचन रोग एक अजिहा रोग है जिहड़ा रोग होकर भी नहीं रोग तो नहीं होकर भी रोग है अपने आप दे विच मैटाबोलिज्म जिहड़ा जो बंदे का सही नहीं हैगा तो फिर वह कई रोगों को जन्म दिंदा है क्योंकि खाना जे हजम नहीं होया तो फिर अगे चल के ना सिर्फ शरीर दे विचों खुराकी तत्तां दी कमी हो जाती है बल्कि जिहड़ा वह बद हजमी जिहड़ी है वह होर बीमारियां नूं जन्म दिंदी है। बद हजमी दे विच भी कोई रोल है इहनूं ठीक करन दे विच? बिल्कुल जी जिवें आपां नूं भुख लगनों हट जाती लीवर कह लिए भी जिवें सब तो वड्डा अपना जिहड़ा ऑर्गन जिहड़ा अपने मनुखी शरीर च ते बिल्कुल बिल्कुल जिहड़ा ग्लैंड आ ते इहनूं मान लो जे आपां इहदे च बहुत ज़्यादा मात्रा च फाइबर पाया जाता जी तो जिहड़ा फाइबर आ उह आपां नूं जिहड़ा पाचन क्रिया नूं जिहड़ा वधाउण दे जिहड़े लई इह काम आउंदा तो इहदे लई बहुत ज़्यादा आपां नूं बेनीफिट हुंदे आ जे इहनूं आपां रूटीन दे विच फिर उही गल आ जांदी जी रूटीन च इहनूं शामिल करिए तो पाचन क्रिया लई बहुत ज़्यादा लाहेवंद आ भुख लगन लग पैंदी आ जिवें कईआं नूं मूँह सुकन लग जाता इदां दीआं समस्यावां आउण लग पैंदियां जीभ चिट्टी हो जाती है उहदे लई बहुत ज़्यादा इह जिहड़ा इहदे फायदे आ। तो जेकर मोटापे तो बाद कैंसर तो कैंसर के नाल जिहड़ा जे वाइटल अंगां की गल करिए तो हार्ट जिहड़ा वह अपने आप दे विच इक वड्डा शरीर नूं चलाउण दे विच मेरे हिसाब नाल जदों तो बंदा पैदा हुंदा तो उदों लैके तो मरण तक जिहड़ा हार्ट कम करदा रहिंदा तो हार्ट नूं जिहड़ा जेकर कोई प्रॉब्लम आवे तो उहदे विच रसबेरी का किवें की रोल रहिंदा है? हाँ जी हार्ट के जिहड़े पेशेंट हुंदे उहनां वास्ते असीं नाल मैडिसिन दे रसबेरी का काढ़ा रिकमेंड करते हैं इस करके करते क्योंकि इहदे विच बहुत काफ़ी हैवी मात्रा दे विच एंटीऑक्सीडेंट हुंदे आ एंटीऑक्सीडेंट होण करके जिहड़ा खराब कोलेस्ट्रोल हुंदा उन्होंने घटा दिता वा एच डी एल की मात्रा वधाऊंदा वा रसबेरी जिहड़ा काढ़ा वा जद मैडिसिन देंगे नाल दी नाल जद असीं एक काढ़ा देंगे तो बहुत वधिया रिजल्ट आउंदे 15 to 20 दिन दे विच जिहड़ा बैड कोलेस्ट्रोल एल डी एल हुंदा जां एल डी एल वी एल डी एल हुंदा वह नॉर्मल स्टेज ते आ जाएगा एच डी एल वध जाएगा जद हार्ट वास्ते भी बहुत उपयोगी है। जी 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 एल डी एल मतलब लो डेंसिटी जिहड़ा वह हैगा तो बी एल डी जिहड़ा वेरी लो डेंसिटी दे विच आ जांदा तो अगे आईए आपां इहदे विच जेकर रसबेरी की गल करिए तो इहदे विच फाइबर बहुत ज़्यादा हुंदा है तो इस करके जिहड़ा इह हार्ट के रोगों के जिहड़ा वह काफ़ी लाहेवंद हुंदा है क्योंकि फाइबर अपने आप के नाल जेकर नाड़ियां दे विच कुछ जमया होया तो फाइबर उहनूं जिहड़ा हूंज के नाल लै जांदा तो इस करके नाड़ां की ब्लॉकेज खोल दिंदा। अगे चलिए गठिया गठिया जिहड़ा वह बद हजमी के नाल एक काफ़ी जुड़िया होया रोग हैगा तो आम रस कहिंदे ने जेकर वह जाके जोड़ां दे विच जम जाता हैगा रसबेरी नाल ठीक किया जा सकता? बिल्कुल जी जिवें आपां कह लईए वधदी उम्र जदों बंदे दी उम्र वधदी आ वधदी उम्र दा कह लईए जां आपां गल कर लईए भी खुराकी तत्तां दी जिहड़ी घाट आ उहदे करके जदों आपां नूं इहो जिहियां समस्यावां दा सामना करना पैंदा ते उहदे विच जदों आपां रसबेरी दा प्रयोग करिए वैसे बहुत घट लोकां नूं इहदा बारे पता ही बहुत घट आ भी बहुत लोगों अवेयरनैस की जरूरत है आप खाण पीन का ही जो आप सुधार लीए तो अपन दवाई की बहुत घट जी जरूरत पे क्योंकि खुराकी तत् अपने बिल्कुल जोड़े घट गए क्यों बहरलिया चीज़ा खाने लग पे हैं वह चीज़ा आप जी अपन खाने की जरूरत वो आप खाते नहीं बहरलिया चीज़ा तो ज़्यादा अपना ध्यान आते जे आप इन चीज़ों का सेवन करिए रूटीन च करिए
काढ़े के रूप से जां फ्रूट के रूप से जां होर जो भी अपने खुराकी तत्व आप खुराक वधिया कर लीए तो आपां नूं बहुत घट जिहड़ी आ मैडिसिन की जरूरत पे तो यह जिहड़ा रसबेरियां दे नाल लीवर संबंधी भी तुहानूं पहलां भी दस्सिया भी इहदे बहुत ज़्यादा फायदे ने तो जिहनूं आपां रूटीन च शामिल करिए तो बड़ा ज़्यादा जल्दी आपां नूं रिलीफ मिलेगा जी। दर्शकों की जानकारी दस दिए कि रसबेरी के विटामिन सी के नाल एंथोसनाइन करस्टिन ते फ्लेवोनॉइड वर्गे जिहड़े ने खुराकी तत्व मौजूद होंदे ने जिहड़े कि ऑस्टियोआर्थराइटिस यानी कि जिहड़े हड्डियां भोरन लग जांदियां ने उहदे विच आर्थराइटिस गठिया जिहड़ा गठिया दा एक प्रकार हैगा इस नूं बचाउण दे विच काफ़ी मदद हुंदी है, हड्डियां नूं मजबूत करदा है, हड्डियां जिहड़ा तेज़ दर्द हुंदा उस नूं भी ठीक करदा है। पर इहदे नाल नाल जेकर आपां गल करिए कि जिहड़े साडे दो एक्सपर्ट ने इहनां वर्गे एक्सपर्ट दे नाल राय करके तुसीं इस नूं अगे वधा सकदे हो इलाज नूं। अगे गल करदे हां फर्टिलिटी दी यानी कि बांझपन दी, चाहे वह मेल होवे ते चाहे वह फीमेल होवे की रोल अदा करती है डॉक्टर शर्मा ये जिहड़ा रसबेरी बांझपन दे विच भी असीं इहनूं मेन ज़्यादा वैसे लेडीज़ का इहनूं काढ़ा मानते हैं रसबेरी जी, जे कोई मर्दां वास्ते वैसे तो बहुत वधिया जी इंपोटेंसी दे विच भी जां किसी तरह का सैक्सुअल डिसऑर्डर है उहदे विच भी रसबेरी काम करदा, पर लेडीज़ वास्ते 100% रोगों के सारे ते काम करता है, जिदा यूट्रस की कोई समस्या होवे जां कोई बांझपन की समस्या होवे जां कोई किदां जिदा कि कह रहे भी मैंस डिसऑर्डर आउंदे आ रैगुलर पीरियड कह दें वो भी असी ये बहुत ज़्यादा समस्यावां लेडी दी जिहड़ियां ठीक कीतियां, पेशेंट काफ़ी ठीक होए ज़्यादा मेडिसिन के नाल असी रसबेरी काढ़ा रिकमेंड करते दो टाइम पीने चाह असी बंद करवा दें फिर काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले सानू इनफर्टिलिटी उपर भी। डॉक्टर सिद्धू यादाश्त जिहड़ी कमजोर हुंदी है जिवें डोमेंशिया जिहनूं कह दिंदे आ अल्जाइमर जिहनूं कह दिंदे आ ते इहनूं इक प्रकार दा जिहड़ा डायबिटीज़ टाइप 3 भी मन्निया जांदा हैगा इहदे विच रसबेरी किस तरह जिहड़ी रोल अदा करदी है? बिल्कुल जी, कई लोगों को जिवें भुल्लण दी आदत पै जांदी है शुरू शुरू च आपां इस चीज़ का ध्यान नहीं दिंदे, आपां नूं इह चीज़ जिहड़ी आम ही लगदी पर जे इहदे वल आपां समें रहिंदे ध्यान ना दईए तां इह अल्जाइमर वर्गियां जिहड़ियां बीमारियां दा जिहड़ा रूप जिहड़ा कि ਲੈ ਲੈਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟੀਆਕਸੀਡੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਤੱਤ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਖਾਦ ਪਦਾਰਥ ਆ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹਦਾ ਸੇਵਨ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਯਾਦਦਾਸ਼ਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੈਡੀਸਨ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਸਪੋਰਟਿਵ ਵਜੋਂ ਲਈਏ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਇਹਦਾ ਰਿਲੀਫ ਮਿਲਦਾ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਯਾਦਦਾਸ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਜਿਵੇਂ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਸਮੱਸਿਆ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਰੱਖ ਕੇ ਚੇਤਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਆਮ ਜੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਤਕਰੀਬਨ ਹੀ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਪੀੜਤ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਹੀ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਜਿਵੇਂ ਸਿਰ ਭਾਰੀ ਰਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਸੁਧਾਰ ਕਰੀਏ ਜੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਸੁਧਾਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਜਿਵੇਂ ਮੈਡੀਸਨ ਵੀ ਸਮਝੋ ਵੀ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਅਸਰ ਇਹ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰੀਏ ਆਪਣੇ ਆਹਾਰ 'ਚ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਲਜ਼ਾਈਮਰ ਵਰਗੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਡੋਮੈਂਸ਼ੀਆ ਵਰਗੀ ਰੋਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ ਅਟੈਕ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਡੋਮੈਂਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਟਾਈਪ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਟਾਈਪ 3 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਯਾਨੀ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਸਬੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸ਼ੂਗਰ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟੀਆਕਸੀਡੈਂਟ ਐਂਟੀ ਇਨਫਲਾਮੇਟਰੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੋਜ ਘਟਾਉਣ ਦੇ ਗੁਣ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਫਲੈਮੋਨਾਈਡਸ ਯੁਕਤ ਖਾਦ ਪਦਾਰਥ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਰਸਬੇਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸੁਧਾਰ ਆਉਂਦਾ, ਭੁੱਲਣ ਦੀ ਆਦਤ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜੜ੍ਹ ਤੋਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰੇਗੀ ਅਤੇ ਭੁੱਲਣ ਦੀ ਆਦਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਾਬੂ 'ਚ ਆ ਜਾਏਗੀ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਰਮਾ, ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਲੰਘੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਦੋਂ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦਾ ਦੌਰ ਸੀ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਰੋਗਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਉਹ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਰੋਗ ਨੂੰ ਹਰਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਫੈਲੀ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਰੋਗਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਰਸਬੇਰੀ ਰੋਗਾਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਰਸਬੇਰੀ ਰੋਗ ਪ੍ਰਤੀਰੋਗ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਮਤਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਵਧਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਰਸਬੇਰੀ ਦਾ ਕਾੜਾ ਜਾਂ ਰਸਬੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਫਰੂਟ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸੁਬਾਹ ਖਾਲੀ ਪੇਟ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਟਾਮਿਨ ਸੀ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਜਦ ਵਿਟਾਮਿਨ ਸੀ ਦਾ ਅਤੇ ਐਂਟੀ ਆਕਸੀਡੈਂਟ ਦਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਵੀ ਬੂਸਟ ਕਰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਬੂਸਟਰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ।
जब कोविड का दौर चलता रहा दो तीन साल उदों भी असं पेशेंट नाल दी रसबेरी जिहड़ा काढ़ा रिकमेंड करते रहे, कोई भी इदां दी प्रॉब्लम नहीं आई, साडे जिन्ने भी पेशेंट सी बिल्कुल ठीक रहे, इम्यूनिटी जब इम्यूनिटी बूस्ट होएगी सब कुछ अपने आप ठीक होएगा जी। तो डॉक्टर सिद्धू, पीरियड्स यानी महावारी जिहड़ी है वो एक अजिही समस्या जिहड़ी कि समस्या नहीं कह सकते आपां, एक अजिहा किरिया हैगी आ परमात्मा वल्लों दित्ती गई जिहड़ी कि साड़ियां मातावां भैणां नूं जिहड़ी आ ओह जन्म तो लैके तो एक खास मतलब एक खास एज तो लैके जवानी तो लैके तो एक खास एज तक जिहड़ी आ ओह उन्हां उस प्रक्रिया चों गुजरना पैंदा। तो उस दौरान जिहड़ा उन्हां नूं पेट दर्द, उन्हां दे मरोड़, उन्हां दे उन्हां नूं काफ़ी सारियां समस्यावां आउंदियां ने, तो वह पेन जिहड़ी आ ओह पेट दे विच हुंदी रहिंदी आ पीरियड्स दे करके। रसबेरी का की रोल होंदा, क्योंकि रसबेरी ये भी कोई सहायता करती है साड़ियाँ मातावां भैणां नूं? बिल्कुल जी, रसबेरी का बड़ा अहम योगदान इहदे विच, जिवें पीरियड दे विच औरतां नूं बहुत ज़्यादा दर्द जां पीरियड लंबे समय तक रहिंदे, कईआं नूं उल्टी भी आउण लग पैंदी आ, लूज़ मोशन वगैरह भी हो जांदे आ, इहदे विच इहनूं जदों दर्द हुंदा राहत पाउण लई कई मान लो लेडीज़ ने जिहड़े अंग्रेजी दवाइयां दा इस्तेमाल जिहड़ा कि आम जे करदियां तो यो अपनी सेहत लिए बहुत ज़्यादा जरा हानिकारक भी आ जड़िया ये जड़िया चीज़ा ने। इन आप रसबेरी का जिमें काढ़ा जड़ा वो बहुत लाहेवंद आ, जिमें पत्तियां आप शामिल करिए तो जो पीरियड के जो आप एक कप रोज़ रसबेरी की चाह कह लो या काढ़ा कह लो उनका इस्तेमाल करिए तो बड़ी जल्दी जरा रिलीफ जरा मिल जाता, तो जे फिर भी रिलीफ नहीं मिलता तो फिर डॉक्टर नाल जी कि आप सलाह लेनी चाहिए आ। एंटी बायोटिक्स जड़े ने कुछ अजिहे ने जिहड़े कि लाइफ सेविंग ड्रग्स के रूप के आ जाते हैं, तो एंटी बैक्टीरिया जड़ा बैक्टीरिया जड़ा वो एंटीबायोटिक्स खाना पैंदा है। एंटी बैक्टीरियल भी है जी ये रसबेरी? बिल्कुल, एंटी बैक्टीरियल भी है जी, एंटी फंगल भी है जी, ये काफ़ी तरह के कुछ योजे तत् पाए जाते हैं जेडे एंटी बैक्टीरियल भी है। एंटी बैक्टीरियल एक सैलमोनेला जड़ा तो एक ईकोल, हाँ सैलमोनेला और ईकोल को ईकोल जड़ा उन्हों जड़ा वधन तो रोकता है लकड़ा। एंटी फंगल गुण होने करके इन्दे एंटी बैक्टीरियल एंटी फंगल होने करके काफ़ी सारे इहदे फायदे है। जिदा कुछ किदा कुछ पेशेंट कोई ईचिंग दे भी आ जांदे साडे कोले भी खारिश हो रही है जां कन्न दे विच कोई इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है वो एंटी बैक्टीरियल भी हुंदा। उन्हें तो एंटीबायोटिक कई बार पेशेंट को मेडिसन देने की भी लोड़ नहीं पैंदी, कल्ला रसबेरी काढ़ा दे दिए तो 10-15 दिन के विच भी बिल्कुल ठीक हो जाता है जी। तो हुण आपां अगे वधदे आं स्किन दे लई, चमड़ी दे त्वचा दे जिहनूं हिंदी च कहिंदे आं आपां, चमड़ी दे रोगां दे विच रसबेरी दी आपां किस तरह सहायता लै सकदे? रसबेरी जी कल ही आपां नूं सेहत लई नहीं बल्कि चमड़ी लई भी बड़ा ज़्यादा जिहड़ा कि लाहेवंद आ। इहनूं आपां जिवें यूज़ करके उबाल के जो कि पीन नाल तो आप हाँ पत्तियां इन्हें उबाल के क्योंकि इन्हें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते जेडे तो उन्हें करके आप बहुत ज़्यादा इनका फायदा है। एंटी एजिंग भी है जी, जिहड़ी वधदी उम्र का जिहड़ा प्रभाव आ जिहड़ा उन्हूं यह घटा दिंदी है, जिवें चेहरे ते झुरड़ियां पैणियां शुरू हो जांदियां, आम जिहा हो जांदा चेहरा ढिल्लापन जिहा होण लग पैंदा। हाँ जी हाँ जी, जिन्होंने आप एंटी एजिंग कहते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा लाहेवंद, जे इन्हूं आप रूटीन दे विच शामिल करिए, पत्तियां काढ़ा बना के लईए जां फ्रूट आ जिहड़ा वह खाइए तो उन्हें आप बहुत ज़्यादा इनका फायदा। ईवन जिहड़ियां अपनियां हानिकारक किरणां हुंदियां जिवें पोल्यूशन की गल कर लईए आपां तो उनके लिए भी उन्होंने भी रोकती है जिहड़ा रसबेरी आ। जिहड़ी जिवें कि साढ़े अक्सर देखा जाता है कि कुड़ियां साड़ियां जिहड़ियां अक्सर मूँह सिर लपेट के बाहर धुप्पे निकलदियां ने, तो जेकर वो रसबेरी का काढ़ा लगातार पीण तो फिर उन्होंने ये सूरजी किरणा की जिहड़ी बचा दे विच भी मदद मिलती है, मूँह सिर लपेट के जाण की लोड़ नहीं पएगी। वालां की समस्या एक अजिही समस्या जिहदे नाल जिहड़ा उहदे पिछे कई कारण हुंदे ने, PCOD PCOS यूटरस नाल संबंधित कई समस्यावां, शरीर दे विच खुराकी तत्तां दी विटामिन ई वर्गे खुराकी तत्तां दी कमी। रसबेरी दा कोई रोल है जिहड़ा इह वालां नूं जिहड़ा सेहतमंद करन लई? हाँ जी, रसबेरी दा इहदे विच रोल है, इहदे विच कैप्सिन नाम दा कोई तत् पाया जांदा जिहड़ा उहदी मात्रा वधा दिंदा बॉडी दे विच,
तो उदे नाल भी जे वाल झड़ते हैं जो सफेद हो रहे हैं तो काफ़ी सारे इनका फायदा होंगे। काढ़ा बना के जे दो या तीन टाइम लिया जाए, वैसे ज़्यादातर तो ज़्यादा जिन्निया भी आप हुण तक डिजीज दसियां इहदा काढ़ा ही बना के दो तीन टाइम पीता जाए तो वालों पर भी बहुत ज़्यादा इहदा वड्डा इफेक्ट पैंदा। वाल भी जे झड़ते हो रुक जाते, जे कोई सफेद हो रहा वह भी रुक जाते, बल्कि कुछ पेशेंट ने छे छे महीने तक जो यूज़ किया लगातार तो कुछ वाल जिवें काले हो भी वाइट तो काले भी हुए, काफ़ी सारे लंबे भी हुए, काफ़ी वधिया रिजल्ट है वालों के उपर भी। दर्शकों की जानकारी दस दिए कि ये खुराकी तत्तों की भरमार हैगी है, कुछ खुराकी तत् जिहड़े ने डॉक्टर सिद्धू तो जाणांगे भी किहड़े-किहड़े खुराकी तत् दे विच पाए जांदे ने, कार्बोहाइड्रेट मिनरल्स वाइटामिनस की ये होंदा है, आपां डॉक्टर सिद्धू तो जाणदे हां। डॉक्टर साहब इहदे की खुराकी तत् होए गए ने? देखो इंज पानी आ, एनर्जी आ, इंज प्रोटीन आ, इहदे च फाइबर आ, शूगर आ, इहदे च कैल्शियम आ, फॉसफोरस आ, पोटाशियम आ, इंज सोडियम आ, जिंक आ, ते कापर आ, मैगनीशियम इन तो इन बहुत ज़्यादा तत्व पाए जाते, नाइसिन इन काफ़ी ज़्यादा इन के प्रोटी टोटल आप कह दें कोलीन कह दें है ना, इन बहुत ज़्यादा जोड़े जो तत्व पाए जाते, लुटीन पाया जाता इन बहुत ज़्यादा तत्व भी उन्हें ना ही नहीं आप लै सकते जिन्हें इन तत्व पाए जाते हैं। तो रसबेरी दे बारे च आपने ज्ञान तो देता कि बहुत सारे जड़े रसबेरी जड़े है वो अपने फायदे है, कुछ रसबेरी दे कई चीज़ों कई जो तो सावधान रहने की भी लोड़ है, क्योंकि बहुत सारिया चीज़ों के रसबेरी जी है वो जे कुछ फायदे देती है तो कुछ ये जे डीमेरिट्स भी है, वो भी थोड़ा दस दौ। ज़्यादातर तो नुकसान तो नहीं होंगे, बाकी जब गर्भवती महिला नू इन्हां तो थोड़ा जिहा दूर रहना चाहिए, जिदा कोई फस्ट मंथ तो लैके तीन चार पहले मंथ के बच्चे यूज़ नहीं करना चाहिए, चार पाँच महीने तो बाद आपां यूज़ कर सकते हैं। तो होर कोई गर्भवती मैं तो ये कह दूंगा भी गर्भवती महिला जिहड़ियां तो जिहड़ा सेवन ना कर, बाकी अदरवाइज सब कर सकते हैं जी। दर्शकों की जानकारी दस दिए कि ये एस्ट्रोजन जिहड़ा हुंदा जिहड़ा वो एक हारमोन है जिहड़ा कि अगे चल के कैंसर यूटरस दीआं बीमारियां ते इस तों इलावा हारमोनल इंबैलेंसिंग दे विच जिहड़ा वो काफ़ी वड्डा रोल अदा करदा एस्ट्रोजन जिहड़ा, ते एस्ट्रोजन जदों वध जांदा है बॉडी दे अंदर ते उदू बाद फिर आपां इह कह सकदे हां ब्रेस्ट कैंसर, ओवेरियन कैंसर, यूटरस कैंसर हाँ जी, तो प्रोस्टेट वगैरह इस तरह दी जिहड़ियां बीमारियां ने वो अपनी बॉडी दे अंदर वध जांदियां ने। पर जेकर आपां रसबेरी लैंदे हां ते जिन्हां लोकां नूं इह पहलां ही रोग हैगे ने उन्होंने थोड़ा जा सावधान होकर चलने की लोड़ होंगी है, क्योंकि एस्ट्रोजन ये थोड़ा जा ज़्यादा पाया जाता है, तो जिन्हों के अंदर पहला ही एस्ट्रोजन ज़्यादा हैगा उन्होंने थोड़ा जा सावधान होने की लोड़ है। तो डॉक्टर साहब जाते आते थोड़े को भी मैं देख रहा कि रसबेरी जी है वह हैगी है, तो ये उत्ते भी कुछ मैं पढ़ रहा है भी ये हेल्पफुल टू इन डिमेंशियन अदर फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डरस, ए डोमेंशिया जिहड़ा हैगा यानी भुल्लण दी बीमारी, ब्लड शुगर नू काबू करदा हैगा, न्यूरेटिव न्यूरिशिंग जिहड़ी है वो करदा हैगा, रिड्यूस आर्थराइटिस पेन जिहड़ी है गठिए दे दर्दां नू ठीक करदा, ब्लड प्योरीफिकेशन खून नू साफ करदा हैगा, एलर्जी नू ठीक करदा हैगा, किडनी नू डिटॉक्सीफाई करदा हैगा। किडनी दी गल करिए तां इहदे विच डॉक्टर साहब मैं जित तक बहुत वारी पढ़िया हैगा कि रसबेरी जेकर आपां यूटरस दीआं बीमारियां दी गल करदे आ तां उहनां नू तां ठीक करदा ही करदा, पर नाल नाल जिहड़ा हैगा वो पेशाब के रोगों वास्ते जिहड़ा वो ब्लूबेरी जिहड़ी एक हुंदी है, ब्लूबेरी जिहड़ी है वो पेशाब के रोगों वास्ते काफ़ी लाहेवंद मनी जाती है, क्योंकि उहदे नाल पेशाब के यूटीआई वर्गियां समस्यावां या पस पैरी है या लकोरीए की प्रॉब्लम है इस तरह दी प्रॉब्लमां दे विच जे रसबेरी के लीव्स जिहड़े इहनां दे काढ़ा पीता जाए तो वह काफ़ी लाहेवंद मनिया जाता है। जाने आने कुछ तुसी रसबेरी दे उत्ते कोई लास्ट टिप्पणी करना चाहोगे? बस जी लास्ट टिप्पणी ये है भी इन फायदे तो आप दस ही दिते आ, बाकी जो प्राइज है इनका वो साढ़े को बिल्कुल नैचुरल है, बहुत टॉप क्लास के फार्म का साढ़े को रसबेरी लीफ आते हैं, किसी तरह का कोई कैमिकल नहीं इन हों, तो 200 के असी दे रहे हैं जी, जो कोई कई हॉस्पिटल है कोई जो डॉक्टर है कोई 300-350 का प्राइज कर रहे हैं, पर साढ़े को बिल्कुल नैचुरल है जी, तो ये 200 रुपए का जी बिल्कुल
लो प्राइज अपना असी कदे भी मार्जिन ज़्यादा रख के कोई चीज़ नहीं दे रहे, मेडिसन भी ठीक रेट पर दे रहे हैं और नाल जिन्ने प्रोडक्ट काढ़े जां कोई इसे तरह पिंक रॉक साल्ट या तुलसी सब ठीक रेट पर ही असी दे रहे हैं सब। एक जिहड़ा पैकेट है रसबेरी का एक कितनी देर चल जाता जी? ये 1 मंथ चल जाएगा जी, 1 मंथ तो उपर भी चल जाएगा, बाकी 1 मंथ तो घट ही चलेगा। 1 मंथ के देख लो भी एक दिन चल, 1 दिन 20 तो 25 दिन ज महीना भी कट जाएगा, बाकी 20 दिन भी चल जाए तो 200 रुपया कुछ ज़्यादा नहीं है, 2-3 कप रोज के पी भी लवेंगे तो भी 20 दिन कट जूगा। यानी आप कह सकते हैं कि 200 रुपए के जोड़ा तुम जी 14 बीमारिया के इलाज 14 से 15 बीमारिया के इलाज जो घर बैठे कर सकते? बिल्कुल जी बिल्कुल, इदा ना भी हूँ पेशेंट तो अगे थकिया हों कित जाके दवाई लिया कितों लैके किसी को पेशेंट को पैसे ही नहीं होंगे गे, असी तो चाहे कोई किसी को ज़्यादा भी देख लीते पेशेंट कोई अमीर है चाहे चाहे कोई गरीब है, पर सानू जेड़े संतुष्टि है बिल्कुल लो प्राइज से ही सब कुछ दे रहे हैं, कोई भी साढ़े रेट की पूरे आल इंडिया की गरंटी होगी, सब तो घट होगा साडा रेट जी। शुक्रिया जी, जाते जाते अपना नंबर तो अपना जोड़ा वो एड्रैस डॉक्टर सिद्धू दस दौ। हाँ जी, नंबर है जी 9827131013, 9827131013। एड्रैस हैगा जी अपना अमृतसर रोड से नेड़े PNB बैंक, सामने हैगा जी प्रीत क्लीनिक, तो अपने नाल हैगा खब्बे हत्थ पंजाबी मॉडर्न ढाबा, अमृतसर रोड बस अड्डे के बिल्कुल जरा नज़दीक आ, 250 मीटर से ही है। दिन कि छुट्टी कर दें? दिन कला संडे ही बंद होंगे जी, सोमवार तो लैके शनिवार तक 10 बजे तो लैके 7 बजे तक अभी होंगे जी। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर शर्मा, बहुत बहुत धन्यवाद जी, सारे दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद जी, थोड़ा भी बहुत बहुत। हाँ जी बहुत धन्यवाद जी सारे का जी, थैंक यू, शुक्रिया जी। सो ये सन डॉक्टर शर्मा तो डॉक्टर सिद्धू, तुम जाने कि रसबेरी दे पत्ते, रसबेरी का फल जोड़ा वो पत्ते काढ़ा जे सिर्फ 200 रुपए के बेच जेकर तुम काढ़ा यूज़ करते हो, चाह तो पीनी होंगी है तो जे चाह नू थोड़ा जा मोटीवेट करके आपां उसनू काढ़े के रूप के लै लीए रसबेरी के पत्तियां दे विच, शूगर वालियां नू शूगर तो राहत मिलेगी, मोटापे वालियां नू मोटापे तो राहत मिलेगी, कैंसर वालियां नू कैंसर तो राहत मिलेगी, तो 14 रोग इहदे विच 14 से 15 रोग जिहड़े ने उह काबू हेठ आ जाणगे। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो भी तुहानू पसंद आई होगी, तो जे पसंद आई है तो फटाफट शेयर कर दो, जिन्ना शेयर करोगे उन्ना ज़्यादा तो ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी, जिन्ना ज़्यादा तो ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी उन्ना किसी ना किसी को यह फायदा जरूर देगी, तो जेकर एक बंदा भी इस तुहाडी शेयर की हुई वीडियो नू देखदा है तो फायदा ले लैंदा है तो असी समझांगे कि इस वीडियो नू बनाउण दा मकसद भी कामयाब रहा। साढ़े चैनल न्यूज़ एशिया पंजाबी, न्यूज़ एशिया हिंदी, आवाज़े पंजाब, फेसबुक पेज न्यूज़ एशिया पंजाबी, फेसबुक पेज न्यूज़ एशिया हिंदी नू लाइक सबसक्राइब तो फॉलो कराना भुल्यो। अगली बार फिर हाजिर होवांगे एक नवे मुद्दे एक नवे मेहमान के नाल, उदों तक मैनूं दे इजाज़त, धन्यवाद।